सही राम। तो आज जो है ना, लास्ट टाइम हमने आपको वो दिखा दिया था, और आज मैं आपको दिखाऊंगा कैलेंडर वाले क्वेश्चंस। ठीक है, तो मैं वीडियो शेयरिंग में जा रहा हूँ, और वीडियो स्क्रीन पर ना देखे तो मुझे बता देना स्वस्तिका, और कम्युनिकेट करते रहना, बिकॉज यू आर द ओनली स्टूडेंट ऑफ दिस क्लास, तो मुझे कम्युनिकेट कर देना अगर कहीं स्क्रीन ना देखे तो। स्क्रीन पे क्या दिखाई दे रहा है स्वास्तिका? स्वास्तिका स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है कुछ? स्वास्तिका स्वास्तिका यस भूमि, ये अपना ऑन करो कैमरा, भूमि और स्वस्तिका दोनों। यस, अभी कहाँ चली गई थी स्वस्तिका? आउट कैसे हो गया? सर, भूमि को कॉल लगाया था तो इसलिए। अच्छा, तो भूमि आ गई। भूमि, क्या मैसेज लेट मिला था क्या आज? कैमरा ऑन करो बेटा भूमि। भूमि, हाँ, मैसेज लेट मिला था क्या? आवाज नहीं आ रही, माइक ऑन करो। नहीं आ रही आवाज, नो साउंड। चलो एनीवे, आ रही है हाँ अब आ रही है बेटा। सर, वो मैसेज भी लेट में था, मैं भी स्वास्तिका का फोन आया था, अच्छा, मुझे चलो लगा कोई बात क्लास नहीं, में पता लग नहीं आज क्यों मैसेज गए ही नहीं बच्चों पे। एनीवे, फिर मैंने दोबारा भेजा था, स्वस्तिका को तो मिल गया था। मैं कई बार बताया है कि कई बार मैसेज नहीं जाता है, तब भी मैं लास्ट मोमेंट पर अगर मुझे पता चलता है 4 बजे के आसपास तो मैं दोबारा भेज देता हूँ। तो मैंने भी दोबारा फिर भेजा, मैंने कि 4 बजे में कोई ज्वाइन नहीं कर रहा, तो मैंने 4 बजे एग्जैक्ट भेजा था, तो वेट कर लिया करो, है ना? क्लास तो होगी, उसमें कोई डाउट नहीं होगी, तो मैसेज आएगा आपके व्हाट्सएप पे। तो अभी हमने पिछली बार कैलेंडर के क्वेश्चन टाइम के देखे थे, क्लॉक के देखे थे, आज कैलेंडर के क्वेश्चन समझेंगे हम। ठीक है, तो मैं अभी स्क्रीन शेयरिंग में जा रहा हूँ, और अगर स्क्रीन पर दिखाई ना दे तो मुझे बता देना, मैं आपको दिखाता हूँ। स्क्रीन पे क्या दिख रहा है? वीडियो। हाँ, स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है यूट्यूब? यस सर। ओके, अब देखो। वन वीक हैज 7 डेज, देन वन ईयर हैज 53 प्लस वन और डे, सो और डे इज नथिंग बट वन एक्स्ट्रा डे इन अ ईयर। दिस इज फॉर अ नॉर्मल ईयर। इन केस ऑफ अ लीप ईयर वी हैव 52 वीक्स एंड टू और डे। व्हाई इन अ लीप ईयर वी हैव 52 वीक्स प्लस टू और डे? That is because in a leap year there will be one extra day. The February that ends every year in 28th will end on 29th, and hence this extra one odd day from a normal year we have. So now we know what are the basic concepts in a calendar problem. Now we are going to know about the various tricks involved in solving the calendar problems. So these are the basic tricks one should know for solving the calendar problem. So I'll split it into days, month, and year.
So as of now, you just see what I'm going to tell, that while solving the problem, you know how these are applicable in a problem. So in days, you're going to number each day. So we're going to start from Sunday. So we're going to put 0 for Sunday, 1 for Monday, 2 for Tuesday, 3 for Wednesday, 4 for Thursday, 5 for Friday, and 6 for Saturday. Similarly, from month, from Jan to December, we're going to code each and every month with a number. So how to remember this number? Remember it like this. So split it into 3 months. So the first 3 and the last 3. It's nothing but 033, 035. And the middle 2, you can remember, it comes in 6, which is 614 and 625. So first, when you see the answer, Rakshi, you can write from Jan to December. Then first fill the first 3 and the last 3 are 033 and 035. Then in between, you can fill it as 614 and 625. That's how you can remember it as a month. Then for the year, these are the various years that they generally ask in all the type of questions. So from 1600 to 1699, we code it as 6. From 1700 to 1799, we code it as 4. 1800 to 1899, code it as 2. How to remember this? Go in the descending order from 6, 4, 2. For 1900 to 1999, it is 0. And 2000 to 2099, it is 6. So how do we do it? From days, from Sunday, we actually code it till Saturday. So 0 to 6. Next for month, remember the first 3 and last 3, then fill the middle from Jan to December. Similarly for year, we are starting from 1600 till 2099. How do we do it? 642 and 06. So remember these codes for solving the calendar problem. So let's get started with a simple question. Okay, the first question that they've given is, what was the day of the week on 26th Jan 1947? So this is the question that they have given. So there are basic 6 steps one need to follow to answer this question. Those are very simple steps. So once you understand the concept of these 6 steps, you can solve it within 15 seconds. So first, you have to take the last 2 digits of the year. So what are the last 2 digits of the year? 47. The next, divide it by 4. You have to divide 47 by 4. So take your quotient. Next, take the date. So date is nothing but 26th. Next, take the number of the month. So from here, these things will come into place. So what is the number of the month? What is the month? Jan. So Jan is nothing but 0. So we take 0 here. Next, take the number of the year. So year is nothing but 1947. So 1900 to 1999, which is also 0 here. So we take it as 0. So now you add these first 5 steps. 7 plus 1, 8. 8 plus 4, 8 plus 6 is 14, 1. 5, 8, 84. So your total is 84. What is the question? What is the day of the week? So how many days in a week? 7 days. So we are dividing 84 by 7. We know that 12 sevens are 84. So you will obviously get the remainder as 0. So you have to take remainder here. So 0. So what is it corresponding to? 0 is nothing but Sunday here. So what was the day of the week on 26th Jan 1947 is nothing but Sunday. So in this question, what you need to know for the first 5 steps, first you have to take the first 2 digits divided by 4. Next you have to take the date. Next you have to take the number corresponding to month, number corresponding to year. Once you get the first 5, add it. Then they are asking for the day. So you will divide it by 7. The remainder of it, nothing but corresponds to the number code of the day. So you can directly write it. So initially it will be really tough. But once you understand the 6 steps, really easily you can finish off the sum. Let's solve another example. So the next question is, what was the day of the week for 5th October 2016? So what is the first thing you have to do? Take the last digit, which is nothing but 16. So you're dividing it by 4, you know the quotient will be 4. Next, take the date. Date is nothing but 5th. Next, take the number of the month. So October. So what is October? October is again 0 here. So take the number of the year. So year is 2016. So 2000 to 2099 is 6. So we are taking 6 here. So add all of these. So if you add all these first 5 steps, you will get the value as 31. So what do we do? They have asked the question, the day of the week. So we divided this 31 by 7. So let's divide 31 by 7.
you know, 7 4s are 28, and the remainder is 3. So we take the remainder here. So code number 3. So 3 falls under Wednesday. So it's a Wednesday. So what is the day of the week on 5th October 2016 is nothing but Wednesday. So we can see that how easily we solve this sum. So once you practice 3-4 sums on the same topic, then easily within seconds you can do it. You know the steps, you just substitute the value, you can easily find the value for it. So these are the basic problems one we find in the calendar sum. In the future problems, we will deal with how tougher problems we can face in a calendar problem. So if you're a person who is looking for a job, kindly register in our freshersworld.com. तो ये कैलेंडर वाली प्रॉब्लम समझ में आई क्या अभी? यस सर, यस सर। अच्छा, अब कैलेंडर के बाद जो इसमें दूसरी प्रॉब्लम है वो टाइम एंड वर्क जो आपने क्लास 8 में पढ़ी थी, ठीक है ना, वो उस टाइप की प्रॉब्लम है। तो बस जो टाइम एंड वर्क वाली प्रॉब्लम होती है ना, तो वो वाली प्रॉब्लम मैं आपको अभी दिखाता हूँ वो कैसे सॉल्व की जाती है। इसकी आपने ट्रिक्स लिख ली थी, इसने जो कोडिंग बताई थी वो लिख ली थी या कुछ छूट गई आपकी? सर लिख ली थी। लिख ली? हाँ, तो बस वो हमें कोडिंग याद रखनी। देखो, जीरो से स्टार्ट किया, संडे इज जीरो, मंडे वन, और सैटरडे इसका 6 तक जा रहा होगा। तो संडे से लेके सैटरडे तक हमको 0 1 2 3 4 5 6 डेज हो गए। ये तो हो गई डेज की कोडिंग। और जो मंथ की कोडिंग है वो इसने क्या किया, जनवरी फरवरी मार्च, ऐसे तीन तीन के ब्लॉक बनाए हैं, चार ब्लॉक बनाए हैं, है ना। तो पहले तीन के ब्लॉक में 0 3 3 लिखना है, लास्ट के 3 ब्लॉक में 0 3 5 लिखना है, ठीक है। और बीच के दो ब्लॉक में क्या लिखना था पता याद है कुछ? 6 1 6 1 4 and 6 2 5। बस ये याद हो गया। अब इसके बाद ईयर कोड है। ईयर कोड क्या था देखो, 1600 से 1699, यानी 16, 17, फिर 18, 19, ऐसे करके बनाया है। 16 टू 17 के बीच में अगर माना तो कोड अच्छे है ना, 17 टू 18 के बीच कोड है, 2, 99 के बीच का कोड है 0, और फिर के बीच के 21 तक का कोड है 6। इस तरह कोडिंग की हुई है ना। तो इस कोडिंग की हेल्प से हम किसी भी दे, जैसे हमसे पूछा था 1947 15 अगस्त 1947 को कौन सा दिन था, तो क्या अभी आप निकाल के बता सकते हो? या आप एक काम करो, अपने डेट ऑफ बर्थ जो है ना उसका निकाल के देखो कि कौन सा दिन आ रहा है, फिर अपने फादर से पूछना तो टैली हो जाएगा। कैन यू डू दिस? यस सर, सॉल्व इट। हाँ, निकालो, वेरी गुड। ये तो सबको पता ही होगा अपनी डेट ऑफ बर्थ, तो उस दिन कौन सा दिन था। और कैमरा ऑन कर लो जिससे देख पता लगे कि हाँ वर्क कर रहे हो कुछ। भूमि कैमरा ऑन करो बेटा। यस गुड। सर आ गया। कौन सा दिन आया? वेडनेसडे। वेडनेसडे सैटरडे। गुड। अभी क्या करना, आप अपने पेरेंट्स से पूछना कि कौन सा दिन था, तो टैली हो जाएगा क्या नहीं तुम्हारा इजीली?
ठीक है, तो ये दूसरी वीडियो देखते हैं, दूसरी वीडियो में हम वर्क एंड टाइम वाले क्वेश्चंस करेंगे, इजीली हमको समझ में आ जाएंगे। ऐसा क्लियर, जिंदगी भर नहीं भूलेंगे, उसके बाद बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं इस वीडियो में, आज आप ही, मैं नहीं करूंगा, आप करेंगे क्वेश्चन सॉल्व। तो सबसे पहले कंसेप्ट समझिए मेरे साथ ध्यान से, बिल्कुल यहाँ पर नजर गड़ा लो बोर्ड के ऊपर। देखिए दो लड़के हैं हमारे पास राजा भाई, दो लड़के हैं हमारे पास, एक है राम और दूसरा है रहीम, बाबा राम रहीम मत समझना इसको। हाँ, तो राम जो है वो एक दिन में दो कुर्सियां बनाता है, और रहीम थोड़ा सा सुस्त आदमी है, ये क्या करता है, ये एक दिन में एक ही बना पाता है। तो अगर हम 7 दिन की बात करें तो ये एक दिन में 2 बनाता है, तो 7 दिन में कितनी बनाएगा, कितनी, ये बनाएगा 14 कुर्सियां, 7 × 14। और रहीम जो है क्योंकि एक दिन में एक ही बना पाता है, तो ये 7 दिन में कितनी बनाएगा बताइए, ये 7 ही बना पाएगा क्योंकि एक दिन में एक बन रही है। अब इसको देखो ध्यान से और एक बात नोट करो, क्या है इसमें वो बात नोट करो। देखिए यहां पर टाइम लग रहा है कम, कुर्सियां जल्दी जल्दी बन रही है ना, एक दिन में 2 बन रही है, टाइम कम लग रहा है तो काम हो रहा है आपका ज्यादा, और यहाँ पर टाइम लग रहा है ज्यादा, एक दिन में एक ही बन पा रही है तो यहाँ पर काम हो रहा है कम। क्लियर है ना, टाइम लग रहा है कम तो काम हो रहा है ज्यादा, टाइम लग रहा है ज्यादा तो काम हो रहा है कम। तो क्या समझे आप, अजी हम ये समझे कि टाइम और वर्क ये जो होते हैं ना, ये आपस में उल्टे होते हैं, ये है पंगा, टाइम और वर्क आपस में उल्टे होते हैं, ये ध्यान, आप ये चीज यहाँ बिठा लीजिए। क्या अगर किसी चीज को करने में क्या लग रहा है, टाइम कम लग रहा है, तो वो चीज क्या होगी, वो ज्यादा बनेगी। अगर किसी काम को टाइम ज्यादा लग रहा है तो वो काम कैसा होगा, वो कम हो पाएगा। कोई बहुत तेज भागता है, ठीक है, तो क्या करेगा, वो टाइम कम लेगा और दूर तक भाग पाएगा। कोई मोटा आदमी है तो क्या, अगर वो भागेगा तो वो टाइम ज्यादा लेगा भागने में और भाग भी कम पाएगा। तो ये बात बिल्कुल ध्यान से बिठा लीजिए अपने माइंड में, क्या टाइम और वर्क आपस में उल्टे होते हैं, ये बात। देन पर डॉक्टर खोलते हैं, खुद पता चला सुन लीजिए इसका। हां सर, ध्यान रखिएगा, बस ये पूरे चैप्टर का निचोड़ बता रहा हूँ मैं आपको, टाइम और वर्क उल्टे होते हैं, ये ध्यान रखना, पहली बात ध्यान रखने की ये है। अब दूसरी बात एक और है इसमें, वो क्या है, कुछ सवाल इस टाइप के भी आते हैं कि मान लीजिए 2 है कोई आदमी ए और बी, ए जो है उसकी एफिशिएंसी दुगनी है बी के मुकाबले, एफिशिएंसी माने उनकी काम करने की क्षमता, मतलब अगर बी एक कुर्सी बना पा रहा है तो ए 2 बना लेता है, इसका मतलब यह हुआ ए की जो एफिशिएंसी है, ए की जो क्षमता है काम करने की, स्पीड है वो तेज है, दुगनी है, तो हम इसको 1/2 से दिखा सकते हैं। अब ये समझिए अगर इनकी स्पीड जो है वो दुगनी है, एफिशिएंसी दुगनी है, तो टाइम कितना लगेगा, अगर ये 1 बना पा रहा है तो इसको लगेगा 2 टाइम, और अगर ये 2 बना पा रहा है तो इसको लगेगा 1 टाइम, मतलब टाइम जो है इसको कम लगेगा इसके मुकाबले। क्यों, क्योंकि ये बना भी तो तेज रहा है ना। तो यहां से एक चीज और क्लियर हो गई, क्या कि एफिशिएंसी और टाइम भी उल्टे होते हैं, क्षमता काम करने की, एफिशिएंसी और टाइम, ये भी आपस में उल्टे होते हैं। कोई ज्यादा एफिशिएंट है, बहुत स्पीड से काम कर रहा है, तो ऐसी बात, उसको टाइम भी तो कम ही लगेगा ना, और अगर कोई कम एफिशिएंसी, सुस्त आराम आराम से काम कर रहा है, तो उसको यार टाइम भी ज्यादा लगेगा। तो क्लियर है दूसरी बात, क्या कि एफिशिएंसी, टाइम, क्षमता और टाइम भी आपस में कैसे होते हैं, उल्टे होते हैं, ये ध्यान रखना। अब यहाँ से हम ये सीख सकते हैं कि मान लीजिए बी जो है वो किसी काम को 15 दिन में करता है, 15 days, तो एक दिन में कितना काम करेगा, ये एक दिन में इसका काम होगा 1/15, तो ये इसका वर्क होगा, क्योंकि हमें पता है टाइम और वर्क उल्टे होते हैं, जब 15 दिन टाइम लगा तो काम कितना हुआ, 1/15 उल्टा। इसी तरीके से आप समझ सकते हैं कि मान लीजिए कोई सी है वो क्या करता है, 10 दिन में काम पूरा कर लेता है, या फिर उसका जो काम है वो 10 है, ठीक है, तो वो कितना टाइम लगेगा, वो लगाएगा 1/10, तो ये उल्टा चलेगा। बस इस चैप्टर का, पूरे चैप्टर का निचोड़ है, अब आपने सीख लिया ये, अब आते हैं क्वेश्चन की तरफ, धड़ल्ले से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे एक के बाद एक बहुत। तो दोस्तों अब क्वेश्चन की लाइन लगने जा रही है और हर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ चेंज होंगे, तो ध्यान से एक एक क्वेश्चन पढ़ेंगे हम यहाँ पर। पहला सवाल है हमारे पास, ए किसी काम को 10 दिन में पूरा कर सकता है, ठीक है, ए जो है वो किसी काम को 10 दिन में कर रहा है, बी इसे 15 दिन में पूरा कर सकता है, तो दोनों मिलकर इस काम को कितने दिन में करेंगे। पहला क्वेश्चन मैंने लिया है, बहुत ही सिंपल लिया है ताकि आपको बिल्कुल आसान से क्लियर हो जाए,
देखिए इस सवाल को करने के मैं दो तरीके बता रहा हूँ, जो आपको इजी लगे आप उससे कर लेना, कोई टेंशन की बात नहीं है। पहला तरीका क्या है, एक किसी काम को 10 दिन में पूरा करना है, इसका मतलब उसका काम कितना होगा, उसका काम होगा एक का कितना काम होगा 1/10। अभी तो हमने पढ़ा है ना टाइम एंड वर्क उल्टा होता है, तो दिन है ये 10 तो काम कितना होगा उसका 1/10। इसी तरीके से अगर हम बी की बात करें तो बी इस काम को 15 दिन में कर लेता है, तो बी कितना काम कर रहा होगा एक दिन में, बी कर रहा होगा 1/15, टाइम एंड वर्क उल्टा होता है, ठीक है। तो यह आ गया ए का और यह आ गया बी का, बस अब हमें ये बताना है कि दोनों मिलकर कितना काम करेंगे, कितने दिन में करेंगे। तो ए और प्लस बी दोनों का काम को आप मिला दीजिए, ए का काम जो है वो 1/10 है और बी का काम जो है वो 1/15 है। एलसीएम लेकर सॉल्व कर लो, टाइम एंड वर्क में है क्या, एलसीएम ले लो यहाँ पर 15 और 10 का एलसीएम कितना होता है बताइए मुझे, कितना होता है 15 और 10 का एलसीएम होता है 30। एलसीएम हमने ले लिया, फिर क्या करते हैं नीचे वाले से डिवाइड ऊपर वाले से मल्टीप्लाई, तो 10 30 की डिवाइड करेंगे 3 बार 10 3 30 और 3 एकम 3 हो जाएगा, इसी तरह से प्लस की जगह प्लस आ जाएगा, 15 की नीचे वाले से डिवाइड करेंगे 15 3 30 2 बार करना, 2 के ऊपर वाले से मल्टीप्लाई करेंगे 2 एकम 2 तीन और 2 हो गए आपके 5/30, ये कट जाएगा 5 एकम 5 5 30 1/6 से कट गया। तो ये तो आ गया इनका काम, दोनों मिलकर 1/6 काम करेंगे, और काम का उल्टा क्या होता है दिन होता है, तो 1/6 का उल्टा क्या होगा 6, तो दोनों मिलकर उस काम को 6 दिन में 6 डेज में कंप्लीट कर लेंगे। एक तरीका तो है आपका ये, आपको ये वाला आसान लगे ये वाला अप्लाई करो, दूसरा वाला बताने जा रहा हूँ, ये शॉर्ट ट्रिक भी है तो इसको भी सीख लो आप। देखिए ये बहुत सिंपल है, हमसे सवाल में कहा कि ए जो है वो एक काम को 10 दिन में कर रहा है और बी जो है वो उसी काम को 15 दिन में कर लेता है, तो दोनों का एलसीएम कितना होगा, सबसे पहले हम इस तरह से लिखकर एलसीएम ले लेंगे, 10 और 15 का एलसीएम होगा 30, और फिर हम 30 को 10 से डिवाइड करेंगे तो 3 बार जाएगा 10 3 30, और जब हम 30 को 15 से डिवाइड करेंगे तो 2 बार जाएगा 15 2 30, इन दोनों को प्लस करके यहाँ लिख लेंगे 3 और 2 होते हैं 5, ये दोनों का काम आ गया, दोनों एक दिन में 5 मिनट काम कर रहे हैं, 5 कुर्सियां बना रहे हैं, टोटल कुर्सियां उनको बनानी है 30, तो टोटल 30 बनानी है ना, 5 एक दिन में बना रहे हैं तो 5 से डिवाइड करो तो 5 एकम 5 5 30, तो 6 दिन आ गए उनके, 6 दिन है वो टोटल काम पूरा कर लेंगे। देखा आपने कितना आसान है, जो आपको इजी लगे ये वाला इजी लगे ये वाला फॉलो करो, ये वाला इजी लगे ये वाला फॉलो करो, आंसर गलत मत करके आना यार, आंसर गलत नहीं चाहिए बस इतना। अगला सवाल आ चुका है और इसमें चेंज है, हर सवाल में चेंज होगा, तो सवाल पढ़िए यहाँ पर मेरे साथ, यदि ए और बी मिलकर किसी काम को 15 दिन में पूरा करें तथा बी अकेला इस काम को 20 दिन में पूरा करे, तो ए अकेला इस काम को कितने दिन में पूरा करेगा। सवाल चेंज हो चुका है, यहाँ पर हमसे कहा गया कि मिलकर तो 15 दिन में कर रहे हैं और बी अकेला 20 दिन में कर रहा है, तो ए अकेला कितने दिन में करेगा ये बताना है। हमें बिल्कुल नहीं घबराना है, वही ट्रिक लगाएंगे वही तरीका फॉलो करेंगे, जैसा जैसा हमसे कहा है वही वही कर लो। तो हमसे पहले बोला कि ए और बी दोनों मिलकर, ए और प्लस बी दोनों मिलकर एक काम को 15 दिन में पूरा कर रहे हैं, और बी जो है ना ये अकेला उसी काम को कितने दिन में कर रहा है 20 दिन में कर रहा है, कोई टेंशन वाली बात नहीं, इनका एलसीएम ले लो, 20 और 15 का एलसीएम होगा कितना 60 होगा, 15 को अब 60 को डिवाइड करिए 15 से, तो 15 चौक 60 ये आ जाएगा, और 20 से करेंगे तो 20 3 60 ये आ जाएगा, मतलब ए और बी जो है वो एक दिन में बना रहे हैं 4 कुर्सियां 4 काम कर रहे हैं, और बी अकेला जो है वो एक दिन में कर रहा है कितना 3 काम या 3 कुर्सियां बना रहा है, कुर्सियां बना रहे समझ लो सबसे आसान तरीका है समझने का, तो ए और बी दोनों मिलकर एक दिन में 4 कुर्सियां बना रहे हैं और बी अकेला जो है वो सिर्फ 3 बना रहा है, तो अगर हम इन 4 में से 3 माइनस कर दे तो 1 कुर्सी आएगी, ये एक कौन बना रहा है अकेला, ये बना रहा है ए, दोनों की मिक्स 4 थी, बी की 3 आई है, बी की 3 हमने हटा दी, जो बची वो ए की आ गई, तो ए एक दिन में एक ही कुर्सी बना पा रहा है, टोटल कुर्सियां कितनी बनानी है 60 बनानी है, 60 कुर्सियां बनानी है, एक दिन में एक ही बना पा रहा है, कितने दिन में बनेंगी कोई बच्चा भी बता देगा हमें, 60 ही दिन में बनेंगी, 60 दिन ही लगेंगे, तो इसका आंसर आएगा 60 डेज, ऑप्शन है इसका कौन सा, ऑप्शन ए, 60 दिन में वो कुर्सियां ए अकेला बना, बहुत ही इजी हो जाएगा। आगे एक क्वेश्चन और लेते हैं, कुछ और चेंज करेंगे उसके अंदर, तो अब आ गया है एक एफिशिएंसी क्षमता वाला सवाल, ठीक है चेंज हो रहे हैं हर सवाल चेंज हो रहा है, सवाल पढ़ लो यहाँ पर मेरे साथ, राम रहीम से, अरे ये राम रहीम पीछा नहीं छोड़ेंगे आज हमारा, राम रहीम से दुगनी गति से काम करता है, ठीक है सवाल में हमसे क्या कहा गया है कि राम है
और रहीम है, ये दोनों है, और राम जो है ना वो रहीम से दुगनी गति से काम करता है। इसका मतलब यह है कि अगर रहीम बना रहा है एक कुर्सी तो राम बनाएगा कितनी कुर्सी, दो कुर्सियां, ठीक है, दुगनी गति से काम कर रहा। अगर ये दो कुर्सियां बनाएगा तो ये बनाएगा चार कुर्सियां, ये हमसे सवाल में कहा गया है अभी तक। यदि दोनों मिलकर किसी काम को 12 दिन में पूरा करें तो राम अकेला उसे कितने समय में करेगा, हमसे कहा गया। अगर ये दोनों मिलकर किसी काम को 12 दिन में कर लेते हैं तो राम अकेला उसको कितने दिन में करेगा, इसकी शॉर्ट ट्रिक बताने जा रहा हूं। अगर मजा आ जाए तो कमेंट करके मुझे बता देना, बहुत ही छोटी सी शॉर्ट ट्रिक है, एफिशिएंसी वाला सवाल बहुत आसान हो जाएगा। देखो करना क्या, कुछ भी नहीं करना, ये इनकी एफिशिएंसी हमने लिख ली जो हमें दी थी, और 12 दिन में ये काम को पूरा कर रहे हैं, या यहाँ यहाँ करता हूँ मैं, 12 दिन में ये काम को पूरा कर रहे हैं, सवाल में कहा गया है। तो करना क्या है आपको, इनके जो रेशो बनेगा मल्टीप्लाई करके उसकी प्लस को आप लिखेंगे ऊपर, 2 और 1 3 जिसका पूछा है, हमसे पूछा गया है, हमसे पूछा है तो राम अकेला उसे कितने समय में करेगा, जिसका पूछा है उसका रेशो आप इसके नीचे लिख दो, इसको सॉल्व कर लो, आंसर ले आओ। तो 2 6 12 तो गए आज तक शिमला, पिछले 10 साल से शिमला के नाम पे से मिर्ची देखी है मैंने, 6 3 18 18 दिन लगेंगे राम को करना। देखा कितना आसान सवाल है, सिर्फ क्या करना है, जितने दिन है वो लिखो, दोनों की रेशो को प्लस करके ऊपर लिखो, जिसका पूछा है उसकी रेशो डिवाइड में लिख दो, सॉल्व करके आंसर। तो राम को 18 दिन लगेंगे उस काम को अगर वो अकेला करता है, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। एक क्वेश्चन और लेते हैं, कुछ और चेंज करते हैं, ये सवाल बढ़ के मुझे गुस्सा आ रहा है, क्यों, क्योंकि इसमें भगोड़ा है वो काम छोड़ के भाग गया है वो, अब काम कैसे पूरा होगा। सवाल पढ़ो मेरे साथ, यहाँ पर सवाल है, ए अकेला किसी काम को 18 दिन में तथा बी अकेला उसे 15 दिन में पूरा कर सकता है। ए उस काम को 18 दिन में कर सकता है और बी अकेला उस काम को 15 दिन में कर सकता है। अब बी अकेले ने इस पर 10 दिन काम करके छोड़ दिया, ये है ये बी है ना, ये है भगोड़ा, भाग गया 10 दिन काम करके, पैसे नहीं दिए, पता नहीं क्या हुआ। शेष काम को ए अकेला कितने और दिनों में पूरा करेगा, तो हमसे पूछा है बी ने 10 दिन काम किया और वो तो भाग गया, फरार हो गया। अब जो ए बचा है वो अकेला बाकी के काम को कितने दिन में पूरा करेगा, ये बता। बहुत आसान तरीके से समझाऊंगा, जो कहा गया है वही करना है, कुछ अलग करना ही नहीं है। हमसे कहा गया है ए जो है किसी काम को 18 दिन में कर लेता है अकेला, और बी जो है उसी काम को 15 एलसीएम लेंगे, 18 और 15 का एलसीएम आएगा आपका 90 90। 90 को डिवाइड करेंगे 18 से तो 18 5 90 होता है, और 90 को 15 से करेंगे तो 15 6 90 होता है। तो अगर वो टोटल काम 90 है, कुर्सियां ले आइए, 90 कुर्सियां टोटल बनानी है, तो ए जो है एक दिन में 5 कुर्सियां बनाता है और बी जो है एक दिन में 6 कुर्सियां बनाता है। अब बी ने 10 दिन काम किया, ठीक है, बी अकेले ने इस पर 10 दिन काम किया, तो जब बी एक दिन में 6 कुर्सियां बना रहा है तो 10 दिन में कितनी बनाएगा आप बताइए, 10 दिन में वो बनाएगा 60 कुर्सियां, टोटल 90 कुर्सियां बनानी थी, बी ने 10 दिन तक 60 कुर्सियां बनाई क्योंकि एक दिन में वो 6 बनाता है, तो 60 कुर्सियां बन चुकी है, 60 कुर्सियां कम कर दो, कितनी कुर्सियां बची, 30 कुर्सियां बची। अब बी भाग गया, बी ने अपना भगोड़ापना दिखाया और वो भाग गया। अब ये जो 30 कुर्सियां हैं इसको बनाने में ए कितना टाइम लेगा, बहुत आसान है, ए एक दिन में 5 कुर्सी बना रहा है, 30 बनाने के लिए क्या करेंगे, 5 30 को डिवाइड कर देंगे ना, 5 6 30, तो ए को 6 दिन लगेंगे उसको बनाने में, तो इसका ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन सी 6 दिन। किसने कहा टाइम इन वर्क हार्ड है, बहुत ईजी है यार, देख लो ना आप कितने आराम से क्वेश्चन करते। यस स्वस्तिका, यस सर, आए कुछ समझ में, टाइम एंड वर्क के क्वेश्चन, यस सर, है ना, तो इसके क्वेश्चंस अभी उसमें देखना जो मैंने आपको मटेरियल दिया था प्रैक्टिस का, उसमें कुछ क्वेश्चंस हो तो उसमें से करके देखना, है ना, और बाकी के फिर और बच्चे नहीं है तो जब आ जाएंगे तो और आगे वाले टॉपिक, एक दो टॉपिक और बचे हैं, इसके बाद हम सेकेंड यूनिट स्टार्ट करेंगे, है ना, तो बस यही रह गया। आई थिंक इट इज एनफ फॉर टुडे, सेशन को वो करते हैं, शांति पाठ करते हैं, शांति शांति शांति।
सर, थैंक यू सर, थैंक यू सर।